morning student, welcome back in this class. I hope you are healthy and safe at your home. This is the class 9th, subject social science, and today we are going to discuss chapter number 5th of geography, and the topic name is natural vegetation and wildlife, and this is the lecture 2. In previous lecture we have discussed about meaning of natural vegetation. And you know, natural vegetation means those plants are grow without interfere of human being. And many factors affect the growth of vegetation. And India is a biodiverse country. Okay, so student, let's start. And in this chapter, we will learn about different types of forest, importance of forest, and different types of animals are very important for human being. So student, let's start. And firstly, today we will cover some topic. Firstly, importance of forest. Forests are very important for human being because we get many things from forest, such as medicine plants, wood, and many other things. And then ecosystem, you know student, human beings, plants and animals are correlated with each other and they maintain ecosystem. And then types of forest, we have different types of forest, and there are many types of vegetation are found in different type of forest. And student, and then we will discuss some question. That question I have assigned in previous lecture, and last I will give some question. Okay, so student, let's start. And firstly, we recapitulate previous lecture, and you know, factor affecting vegetation. You know, firstly, vegetation affect by two important factor, relief and climate. Relief means the upper part of the crust, and it includes soil and land, because some area are fertile land and some area provide fertile soil and it is very useful for agriculture, and some area are undulating and not fit for agriculture. So soil and land affect vegetation. Some area are very fertile for agriculture and some area are only grass. Okay, and the climate, its climate means long term variation of atmosphere, it is called climate. And weather means short term variation of atmosphere, it is called weather. And climate, it includes temperature, and next photoperiod means sunlight. Some area gets more sunlight and some area gets more rainfall, and in the desert area, there are low rainfall, they get more sunlight. So some area are arid area, some area are very, they get very high rainfall. So these factor affect the growth of vegetation. सो स्टूडेंट, ये जो सारे फैक्टर्स हैं, ये किसी भी एरिया की वेजिटेशन की ग्रोथ को क्या करते हैं, अफेक्ट करते हैं, रिलीफ और क्लाइमेट. और उसी के अकॉर्डिंग जो होते हैं वहाँ के फॉरेस्ट भी वहाँ से क्या होते हैं, अफेक्ट होते हैं. कि फॉरेस्ट जैसे वहाँ पे सॉइल्स और लैंड की फैसिलिटी होगी, ज़्यादा सॉइल होगी या लैंड ज़्यादा फर्टाइल होगी, उसके अकॉर्डिंग उसको एग्रीकल्चर यूज़ किया जाता है. और जहाँ का एरिया क्या होता है, फर्टाइल ना होगे, अनडल्टिंग होता है, वहाँ पे क्या होती है, एग्रीकल्चर भी क्या होती है, काफ़ी कम होती है. वहाँ पे वेजिटेशन की ग्रोथ भी काफ़ी कम होती है. जहाँ टेम्परेचर इक्वेटर से जितना हम दूर जाते हैं वहाँ पे क्या होती है, ठंड ज़्यादा होता है. और जितना हम इक्वेटर्स के पास जाते हैं, क्योंकि इक्वेटर्स वाले एरिया में क्या होता है आपका, जहाँ सूरज की, जहाँ पे सन रेज की डायरेक्ट रेज होती है, वहाँ पे गर्मी क्या होती है, ज़्यादा होती है. सनलाइट, जहाँ सनराइज यानी ड्यूरेशन ऑफ सन, कितने टाइम तक सनलाइट रहती है, रेनफॉल कितनी होती है, तो ये सारे जो फैक्टर हैं वो अफेक्ट करते हैं किसी भी एरिया की वहाँ की वेजिटेशन की ग्रोथ को. नेक्स्ट, इम्पॉर्टेंस ऑफ फॉरेस्ट. इम्पॉर्टेंस फॉरेस्ट मीन्स फॉरेस्ट गिव अस मैनी इंपॉर्टेंट थिंग्स. फर्स्टली, इट एनहांसेस द क्वालिटी ऑफ एनवायरनमेंट बिकॉज फॉरेस्ट प्रोवाइड अस ऑक्सीजन. देर आर मैनी प्लांट्स एंड प्लांट्स गिव अस ऑक्सीजन.
so it enhances the quality of environment. And forests modify local climate and reduce soil erosion. Forests control local climate and they modify local climate and reduce soil erosion. You know, फॉरेस्ट में बहुत सारे प्लांट्स होते हैं, जिनकी जो प्लांट्स होते हैं उनकी जो रूट्स होती हैं काफ़ी डीप तक होती हैं, जिसकी वजह से दे रिड्यूस सोल एरोजन. क्योंकि जब बहुत ज़्यादा क्या होता है फॉरेस्ट में, बारिश भी ज़्यादा आती है, बारिश भी ज़्यादा आने की वजह से वहाँ पे काफ़ी रूट्स, प्लांट्स की रूट्स काफ़ी डीप होने की वजह से वहाँ पे सोल एरोजन नहीं हो पाता. एंड दे मॉडिफाई लोकल क्लाइमेट, इट रेगुलर स्ट्रीम फ्लो. जो फॉरेस्ट है वहाँ पे ज़्यादा बड़ी बड़ी नदियाँ फ्लो ना करके, बल्कि वहाँ पे छोटी छोटी क्या होती हैं, धाराएँ होती हैं, छोटी छोटी नदियाँ होती हैं जिनको कंट्रोल करता है फॉरेस्ट. क्योंकि फॉरेस्ट में क्या होती है, बारिश ज़्यादा होने की वजह से वहाँ पे छोटी छोटी नदियाँ क्या रहती हैं, फ्लो करती रहती हैं. क्योंकि वहाँ इको सिस्टम मेंटेन रहता है फॉरेस्ट में, तो इसलिए बारिश ज़्यादा होने की वजह से वहाँ पे नदी, वहाँ पे छोटी छोटी नदियाँ बहती रहती हैं. उनको क्या फॉरेस्ट क्या करता है, कंट्रोल करता है, रेगुलेट करता है. एंड इट प्रोवाइड्स रॉ मटेरियल फॉर इंडस्ट्री. वी गेट मैनी रॉ मटेरियल, वी गेट मैनी इम्पॉर्टेंट रॉ मेटेरियल्स, कच्चा माल हम बहुत सारा इंडस्ट्रीज़ के लिए, जैसे कि आपका कोई वुड वर्क है या हम कुछ भी मेडिसिन प्लांट्स है, हम कहाँ से लेते हैं, फॉरेस्ट हमें मिलता है. और बहुत सारे ट्राइबल्स हैं अपनी लाइवलीहुड के लिए, अपनी लाइफ के लिए वो क्या है, फॉरेस्ट पे डिपेंडेंट है, क्योंकि फॉरेस्ट में रह के ही अपनी लाइफ को क्या करते हैं, सर्वाइव करते हैं. एंड फॉरेस्ट आल्सो ऑफर पैनारोमिक और सीन व्यू फॉर रिक्रिएशन. यू नो फॉरेस्ट एरिया आर अट्रैक्ट टू टूरिस्ट. टूरिस्ट बहुत सारे लोग यहाँ पे फॉरेस्ट को घूमने फिरने, फॉरेस्ट में घूमने फिरने के लिए जाते हैं. और बहुत क्या सुंदर एरिया होता है, बहुत ही देखने में सुंदर होता है. बहुत सारे जो टूरिस्ट होते हैं अट्रैक्ट होकर वहाँ पे फॉरेस्ट में घूमने फिरने के लिए जाते हैं. एंड फॉरेस्ट कंट्रोल विंड फॉरेस्ट फोर्स एंड टेम्परेचर एंड क्योर्स रेनफॉल. फॉरेस्ट कंट्रोल विंड फॉरेस्ट फोर्स. यू नो इन फॉरेस्ट देर आर मैनी बिग प्लांट्स, काफ़ी सारे बिग क्या होते हैं, ट्रीज़ होते हैं, काफ़ी सारे बड़े बड़े ट्रीज़ होने की वजह से जो विंड होती है उसको क्या करते हैं, फोर्स को कंट्रोल करते हैं, टेम्परेचर को मेंटेन करते हैं. क्योंकि फॉरेस्ट वाले एरिया में ज़्यादा क्या, वहाँ पे टेम्परेचर हाई नहीं होता, क्योंकि वहाँ पे गर्मी, वहाँ पे क्या होता है लगातार, वहाँ पे मोस्टली क्या होता है पेड़ पौधे ज़्यादा होने की वजह से टेम्परेचर क्या होता है, नॉर्मल रहता है. और वहाँ पे टेम्परेचर नॉर्मल होने की वजह से, इकोसिस्टम मेंटेन होने की वजह से वहाँ पे रेनफॉल आती बनी रहती है. और मोस्टली जो रेनफॉल है वहाँ पे बारिश ज़्यादा आती है, जिसकी वजह से वो पे स्ट्रीम भी क्या रहती है, रेगुलेट रहती है. एंड फॉरेस्ट आल्सो प्रोवाइड ह्यूमस टू सॉइल एंड शेल्टर टू द वाइल्ड लाइफ. फॉरेस्ट में बहुत बड़े बड़े ट्रीज होते हैं, बहुत सारे प्लांट्स होते हैं, वेजिटेशंस होती हैं, जिसकी वजह से वो जो प्लांट्स और वेजिटेशंस है वो वहीं मिट्टी में क्या हो जाते हैं, गिर जाती हैं. और जिसकी वजह से मिट्टी में क्या हो जाते हैं, उनके जो पत्तियाँ हैं वो किस में कन्वर्ट हो जाती हैं, दे कन्वर्ट इन ह्यूमस. और जिसकी वजह से जो वो मिट्टी वो बहुत ज़्यादा क्या होती है, फर्टाइल होती है, जिसकी वजह से फॉरेस्ट है वो बहुत ज़्यादा क्या होता है, उसमें जो मिट्टी वो काफ़ी अच्छी होती है. एंड इट्स शेल्टर टू, एंड इट प्रोवाइड शेल्टर टू द वाइल्ड लाइफ. मैनी वाइल्ड एनिमल लिव्ड इन फॉरेस्ट सच एज एलिफेंट, मंकी, लॉयन, टाइगर आर फाउंड इन फॉरेस्ट एरिया. सो फॉरेस्ट आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ह्यूमन लाइफ. दे मेंटेन इकोसिस्टम एंड दे प्रोवाइड मैनी रॉ मटेरियल फॉर इंडस्ट्रीज एंड स्टूडेंट. बट नाउ some changes in the nature of vegetation in India, because due to huge population and they growing demand for cultivated land. आपको पता है कंट्री में पॉपुलेशन ज़्यादा होने की वजह से, ह्यूज पॉपुलेशन होने की वजह से और पॉपुलेशन की डिमांड को फुलफिल करने के लिए अब कल्टीवेटेड लैंड की डिमांड बहुत ज़्यादा क्या होगी, हाई हो गई है. जिसकी वजह से वहाँ पे फॉरेस्ट एरिया को क्या किया, क्लियर करके वहाँ पे कल्टीवेटेड लैंड बनाया जाता है, यानी कि वो लैंड को एग्रीकल्चर के लिए क्या है, तैयार किया जाता है, जिसकी वजह से पॉपुलेशन की डिमांड को फुलफिल किया जाता है. एंड डेवलपमेंट ऑफ इंडस्ट्रीज एंड माइनिंग सेट ऑफ इंडस्ट्री एंड डेवलपमेंट ऑफ इंडस्ट्री एंड ड्यू टू माइनिंग मैनी फॉरेस्ट एरिया आर कवर फॉर सेटअप इंडस्ट्री. सो दिस फैक्टर आर चेंजेस इन द नेचर ऑफ वेजिटेशन एंड अर्बनाइजेशन एंड ओवर ग्रेजिंग ऑफ पॉस्चर. ज़्यादा क्या है लोगों की वजह से दे मैनी पीपल माइग्रेट एंड टू सेटल इन अर्बन एरिया ड्यू टू अर्बनाइजेशन एंड ओवर ग्रेजिंग ऑफ पॉस्चर. क्या है, पशुओं को चारा चराने के लिए उनको क्या है, जमीन उनको क्या है, उनको
नेचुरल वेजिटेशन का ज़्यादा यूज़ किया जाता है, जिसकी वजह से वहाँ पे जो फॉरेस्ट एरिया है वो क्या उनका एरिया क्या है काफ़ी ख़त्म होता जा रहा है, और मोस्टली जो एरिया है उसको क्या कल्टीवेट लैंड में कन्वर्ट किया जाता है, क्योंकि पॉपुलेशन ज़्यादा होने की वजह से, पॉपुलेशन ज़्यादा होगी, अर्बनाइजेशन ज़्यादा होने की वजह से, इंडस्ट्री सेट होने की वजह से, फॉरेस्ट एरिया को कवर, फॉरेस्ट एरिया को क्लियर करके वहाँ पे या तो लैंड उसको कल्टीवेटेड लैंड में कन्वर्ट किया जाता है, या फिर वहाँ पे इनको एरिया वहाँ पे इंडस्ट्री सेट की जाती है, जिसकी वजह से वेजिटेशन की ग्रोथ में बहुत ज़्यादा चेंजेस आए हैं। अकॉर्डिंग टू द इंडिया स्टेट ऑफ फॉरेस्ट रिपोर्ट, अकॉर्डिंग द फॉरेस्ट रिपोर्ट 2011, द फॉरेस्ट कवर इन इंडिया इज, यानी टोटल इंडिया में जो 21.05% है वो फॉरेस्ट एरिया, यानी कि 21% भी कितना इंडिया की फॉरेस्ट है, काफ़ी कम है, यानी पहले बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन 2011 के अकॉर्डिंग काफ़ी कम एरिया में हमारे क्या है 21% में क्या रह गए फॉरेस्ट रह गए हैं। अगर ऐसे ही क्या है पॉपुलेशन बढ़ती रहेगी, फॉरेस्ट एरिया को कवर किया गया, तो क्या है हमारे एरिया में हमारे जो आसपास काफ़ी कम फॉरेस्ट रह जाएंगे, जिसकी वजह से इकोसिस्टम को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, हमें ऑक्सीजन लेने में प्रॉब्लम होगी, और जिसकी वजह से इकोसिस्टम भी क्या हो जाएगा इम्बैलेंस हो जाएगा। और आपको पता है कि हम अपनी पर्सनल नीड्स को फुलफिल करने के लिए दे यूटिलाइज द वेजिटेशन वाइल्ड लाइफ एंड द ग्रीड ऑफ ह्यूमन बींग लीड्स टू ओवर यूटिलाइजेशन ऑफ दिस रिसोर्सेज, बिकॉज दीज रिसोर्सेज आर रिन्यूएबल एंड मैनी पीपल ओवर यूज्ड ऑफ दिस रिसोर्सेज, दे कट द ट्रीज एंड किल्स ऑफ एनिमल्स एंड क्रिएटिंग इकोलॉजिकल इम्बैलेंस, और जिसकी वजह से ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे कटने की वजह से, एनिमल्स ना होने की वजह से हमारा जो इकोसिस्टम वो क्या होगा इम्बैलेंस हो गया, जिसकी वजह से जो वेजिटेशन है उसकी ग्रोथ में बहुत ज़्यादा क्या है चेंजेस आए हैं। नेक्स्ट है इकोसिस्टम, यू नो प्लांट्स एंड एनिमल्स इन एन एरिया आर इंटरडिपेंडेंट और इंटर रिलेटेड टू ईच अदर इन देयर फिजिकल इन्वायरमेंट, यानी कि उनके आसपास के जो फिजिकल इन्वायरमेंट में जो प्लांट्स और एनिमल्स एक दूसरे पे क्या होते हैं इंटरडिपेंडेंट और इंटर रिलेटेड होते हैं, जिसकी वजह से इकोसिस्टम मेंटेन रहता है। क्योंकि देखो प्लांट्स होंगे तो क्या होंगे एनिमल्स प्लांट्स का यूज़ करेगा, ठीक है, और प्लांट्स हमें क्या प्रोवाइड करते हैं ऑक्सीजन देते हैं, एनिमल्स क्या देते हैं हमें बहुत सारी चीज़ें देते हैं, तो प्लांट्स और एनिमल एक दूसरे पे क्या है इंटरडिपेंडेंट है इंटर रिलेटेड है, और ह्यूमन बींग्स भी आपस में क्या है इन पे ही डिपेंडेंट है, क्योंकि वी गेट मैनी इंपॉर्टेंट थिंग्स फ्रॉम प्लांट्स एंड एनिमल्स एंड दे मेंटेन इकोसिस्टम, इससे वो सारे आपस से मिलके क्या बनाते हैं इकोसिस्टम बनाते हैं, जिसकी वजह से हमारे यहाँ जो ऑक्सीजन का जो बैलेंस वो मेंटेन रहता है, जिसकी वजह से हमारे जो एरिया है उसमें क्या रहता है पॉल्यूशन फ्री रहता है, और जिसकी वजह से यहाँ पे क्या होते हैं एनिमल्स लाइफ होती है वहाँ की प्लांट्स की ग्रोथ है उस पर डिपेंड करती है। तो किसी भी एरिया में प्लांट्स और एनिमल्स का जो इंटरडिपेंडेंस है इंटररिलेटेड उसके फिजिकल इन्वायरमेंट को इकोसिस्टम कहा जाता है। आगे है बायोम, ए वेरी लार्ज इकोसिस्टम ऑन लैंड, यानी एक बड़े लेवल पे क्या होना अलग अलग डिफरेंट डिस्टिंक्ट मीन डिफरेंट टाइप ऑफ वेजिटेशन, जब एक बड़े एरिया में काफ़ी टाइप्स की वेजिटेशन और वाइल्ड लाइफ पाए जाते हैं उसको बोलते हैं बायोम, क्योंकि आपको पता है कंट्री में काफ़ी सारे एरियाज हैं जहाँ पे डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेजिटेशन डिफरेंट टाइप्स ऑफ वाइल्ड लाइफ पाए जाते हैं, तो उस एरिया को क्या कहा जाता है बायोम कहा जाता है। ओके, तो एंड द प्लांट्स एंड एनिमल्स आर कोरिलेटेड, बिकॉज ये सर्कल होता है कि प्लांट्स और एनिमल्स क्या एक दूसरे पर डिपेंडेंट होते हैं, वो इकोसिस्टम मेंटेन करके रखते हैं। अगर कंट्री में या हमारे पूरे वर्ल्ड में अगर अर्थ पे प्लांट नहीं होंगे तो एनिमल्स का सर्वाइव नहीं हो पाएगा, और एनिमल्स नहीं होंगे तो क्या होगा तो हमारा भी क्या होगा हम भी उन पे क्योंकि बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है, क्योंकि हमें बहुत सारी चीज़ें एनिमल्स और प्लांट्स से मिलती हैं, तो ये सारी जो चीज़ें हैं जिसमें हमारी ह्यूमन बींग्स की लाइफ भी क्या हुई है इस पे डिपेंडेंट है, तो हमें क्या है अपने आसपास क्या रहें ज़्यादातर प्लांट्स को लगाना चाहिए और एनिमल्स को नहीं मारना चाहिए, तो हमें इन सब चीज़ों पर डिपेंड रहते हैं और हमें इकोसिस्टम को भी मेंटेन करके रखना चाहिए। नेक्स्ट टाइप ऑफ फॉरेस्ट, यू नो डिफरेंट टाइप ऑफ वेजिटेशन मे बी found in different types of forest. Firstly, we will discuss about tropical evergreen forest and second, tropical deciduous forest, third, tropical thorn forest and scrubs and montane forest and mangrove forest. These forests are found in the world and
एवरग्रीन फॉरेस्ट, टुडे वी विल डिस्कस अबाउट एवरग्रीन फॉरेस्ट एंड ट्रॉपिकल थॉर्न फॉरेस्ट. फर्स्टली यू सी द मैप ऑफ इंडिया स्टूडेंट. एवरग्रीन, फर्स्टली यहाँ देखते हैं एवरग्रीन जो पार्ट्स है वो देखिए. यहाँ पे आपके लक्षद्वीप है, यानी टून लैंड्स पे, यानी कि लक्षद्वीप और आपके अंडमान निकोबार पे एवरग्रीन फॉरेस्ट पाए जाते हैं. क्योंकि यहाँ पे क्या होती है, तो इस वाले एरिया में बारिश भी क्या होती है, ज़्यादा होती है, बारिश ज़्यादा होती है. और यहाँ पे ये एरिया हमेशा क्या रहता है, यहाँ पे जो फॉरेस्ट है वो क्या रहते हैं, एवरग्रीन, यानी कि दे डू नॉट शेड देयर लीव्स. तो ये वाला जो एरिया है वो क्या है, आपका एवरग्रीन फॉरेस्ट एरिया है, जो आपका मोस्टली जो वेस्टर्न घाट है और यहाँ जो तमिलनाडु का ये पार्ट है, इस वाले पार्ट में भी क्या होते हैं, एवरग्रीन फॉरेस्ट होते हैं. ये जो माउंटेन फॉरेस्ट है, यानी जो माउंटेन वाला जो एरिया, इसको बोलते हैं माउंटेन फॉरेस्ट. ये नहीं जो आपका जो नॉर्दर्न पार्ट ऑफ द कंट्री है, जैसे कि जम्मू कश्मीर है, उत्तराखंड है, हिमाचल है. ओके, तो ये वाला जो पार्ट है, कुछ पार्ट असम का है, वहाँ पे अरुणाचल प्रदेश का है. तो ये वाला जो पार्ट है माउंटेन है, यहाँ पे क्या होते हैं, माउंटेन एरिया पाए जाते हैं. और ये जो पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है, ये आपका थ्रोन फॉरेस्ट. थ्रोन फॉरेस्ट यानी कि यहाँ पे रेनफॉल काफ़ी कम होती है. रेनफॉल काफ़ी कम होने की वजह से यहाँ पे डेजर्ट्स एरिया है, और डेजर्ट एरिया मोस्टली यहाँ पे थोड़ा डेजर्ट पाए जाती है, यानी कांटेदार झाड़ियाँ, या यहाँ पे क्या होते हैं, यहाँ पे डेजर्ट्स एरिया है. कुछ एरिया जो थ्रोन डेजर्ट का है वो यहाँ पे भी है, जैसे कि आपका आंध्र प्रदेश में है, तेलंगाना में है, महाराष्ट्र में भी कुछ पार्ट थ्रोन फॉरेस्ट का है. उसके बाद डेकेडियस फॉरेस्ट है, जो मोस्टली इंडिया के पूरे पार्ट को कवर का ये डेकेडियस फॉरेस्ट है. ओके, उसके बाद आपका यहाँ पे ये वाला है जो मर्शी एरिया है. जो मर्शी एरिया यानी जहाँ पे डेल्टा बनते, जहाँ गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा बनता है, ये वाला जो एरिया, ये क्या है, मर्शी एरिया है. ये इसको हम बोलते हैं मैनग्रूव फॉरेस्ट. जो वेट एंड सम्पी एरिया होता है, यानी यहाँ पे हमेशा क्या डेल्टा बनता है, तो वहाँ पे जो फॉरेस्ट पाए जाते हैं उनको बोलते हैं मैनग्रूव फॉरेस्ट. सो स्टूडेंट, फर्स्टली वी विल डिस्कस अबाउट एवरग्रीन फॉरेस्ट, यानी ये जो यहाँ पर जो है, ये वेस्टर्न घाट वाला जो पार्ट है, यहाँ पे जो फॉरेस्ट होते हैं एवरग्रीन रहते हैं, और हमेशा यहाँ पे क्या होती है, बारिश भी ज़्यादा होती रहती है, जिसकी वजह से ये क्या रहते हैं, एवरग्रीन रहते हैं. तो फर्स्टली वी विल डिस्कस अबाउट ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट. एवरग्रीन्स मीन्स दोस मीन्स दीज फॉरेस्ट दे डू नॉट शेड देयर लीव्स एंड दे गेट हैवी रेनफॉल. ओके, सो फर्स्टली दीज फॉरेस्ट आर फाउंड इन हैवी रेनफॉल एरिया. फर्स्टली एवरग्रीन मीन्स जहाँ पे क्या रहती है, हैवी रेनफॉल एरिया, यानी बहुत ज़्यादा क्या होती है, बारिश होती है. एंड द एनुअल रेनफॉल इज ओवर 200 सेंटीमीटर, यानी यहाँ पे जो बारिश की जो रेंज है वो कितनी होती है, 200 सेंटीमीटर होती है. और विद ए शॉर्ट ड्राई सीजन, और काफ़ी कम टाइम के लिए क्या होता है, ड्राई सीजन, लेकिन मोस्टली यहाँ पे हमेशा क्या रहती है, बारिश होती रहती है, यानी कि बहुत ही कम टाइम के लिए ड्राई सीजन होता है. एंड इट इज़ अ कॉल्ड ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट. इस वाले पार्ट को हम क्या बोलते हैं, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट भी कहते हैं, क्योंकि ये जो एवरग्रीन फॉरेस्ट है ये कौन से एरिया में होता है, ट्रॉपिकल, यानी इक्वेटर से अबव और बिलो वाला जो पार्ट है, इक्वेटर से बिलो और अपर जो ट्रॉपिक और कैंसर तक के वाला पार्ट, सो हम क्या कहते हैं, ट्रॉपिकल पार्ट. और जो एवरग्रीन फॉरेस्ट है इसी पार्ट में पाए जाते हैं, इसलिए इनको कहा जाता है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट. रीजन ऑफ दिस फॉरेस्ट, यानी कौन कौन से एरिया में पाए जाते हैं एवर फॉरेस्ट इन इंडिया में, वेस्टर्न घाट, आपको बताया कि वेस्टर्न कोस्ट के पास जो वेस्टर्न घाट है, वेस्टर्न घाट में लक्षद्वीप एंड अंडमान आइलैंड्स हैं, एंड असम है, तमिलनाडु हैं, और कुछ ओके. तो वहाँ पे जहाँ पे क्या होता है, बारिश ज़्यादा होती है, वहीं पे एवरग्रीन फॉरेस्ट पाए जाते हैं. एंड नेक्स्ट करेक्टरिस्टिक क्या है, फर्स्टली ये कहाँ कहाँ पे होते हैं, क्या इसकी इंपॉर्टेंस है, क्या इसके करेक्टरिस्टिक हैं. दीज फॉरेस्ट हैव अबंडेंट वेजिटेशन विद टॉल ट्रीज अप टू 60 मीटर, क्रीपर्स एंड बुशेस. बुशेस यानी यहाँ पे बहुत बड़ी बड़ी क्या है, लताएं हैं, यानी बहुत सारी इसमें जो ट्रीज़ हैं उनकी हाइट क्या है, 60 मीटर तक होती है. काफ़ी हाइट इनकी होती है, काफ़ी बड़े लेवल पे यहाँ पे वेजिटेशन पाई जाती है. जो यहाँ पे पेड़ होते हैं वो काफ़ी एक दूसरे के बिल्कुल क्या होते हैं, पास पास में होते हैं. और यहाँ पे जो पेड़ हैं उनकी जो क्रीपर्स हैं, जो बुशेज़ हैं, वो भी क्या होती हैं, काफ़ी होती हैं. एंड दीज फॉरेस्ट
आर फाउंड रिमेन वार्म एंड वेट थ्रू आउट द ईयर। और ये जो फॉरेस्ट हैं हमेशा क्या रहते हैं, वार्म रहते हैं और वेट, इनमें हमेशा क्या रहता है, सूखे ना होके बल्कि क्या रहते हैं, गिले रहते हैं। ज़्यादातर बारिश होने की वजह से ये एरिया हमेशा क्या रहता है, गिला ही रहता है, यानी वहाँ पर पानी ही रहता है। ओके, तो ये ज़्यादातर एरिया क्या होते हैं, गर्म होते हैं और यहाँ पे बारिश ही होती रहती है। इसी वजह से यहाँ पे ड्राई सीजन भी क्या होता है, काफ़ी कम होता है। प्लांट्स की ग्रोथ रेट भी 60 मीटर तक होती है। एंड दीज फॉरेस्ट अपीयर ग्रीन थ्रू आउट द ईयर। ये जो फॉरेस्ट एरिया है वो हमेशा क्या रहता है, ग्रीन रहता है, क्योंकि जो पत्ते, जो प्लांट्स हैं यानी ट्रीज हैं, वो अपने पत्ते भी क्या है अलग अलग टाइम पे क्या करते हैं, शेड करते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे जो एरिया वो हमेशा क्या रहता है, ग्रीन रहता है। दीज फॉरेस्ट शेड देयर लीव्स एट डिफरेंट टाइम एंड हैव शो ड्राई सीजन। और काफ़ी कम टाइम के लिए यहाँ पे ड्राई सीजन होता है। मोस्टली जो फॉरेस्ट है वो हमेशा उनमें लीव्स रहती हैं, जिसकी वजह से ये एरिया क्या रहता है, एवर ग्रीन। एबोनी, महोगनी, शिनकोना, रबड़ एंड रोजवुड ट्रीज आर यूजफुल कॉमर्शियल ट्रीज। यहाँ जो ट्रीज पाए जाते हैं आर वेरी यूजफुल फॉर कॉमर्शियल, कॉमर्शियल वैल्यू। एंड एबोनी, महोगनी, शिनकोना, रबड़, रोजवुड, यहाँ पे अलग अलग कैटेगरीज के क्या पाए जाते हैं, वुडलैंड पाए जाते हैं, जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ट्रीज होती हैं, जिसको हम क्या करते हैं कॉमर्शियल ट्रीज में क्या करते हैं, यूज़ करते हैं, जिनको हम अपने घने फर्नीचर या क्या होते हैं इंपॉर्टेंट चीज़ों के लिए इनका यूज़ किया जाता है। रबड़ है, रबड़ का पौधा यहाँ मिलता है, यहाँ पे रोजवुड्स है, एबोनी है, महागुनी है, तो ये जो इम्पॉर्टेंट प्लांट्स है ये जो हमें कहाँ से मिलते हैं, एवरग्रीन फॉरेस्ट एरिया से मिलते हैं। एंड एनिमल्स फाउंड इन दीज फॉरेस्ट इंक्लूड एलिफेंट, यहाँ पे अलग अलग टाइप्स के एनिमल्स पाए जाते हैं, जैसे एलिफेंट है, मॉन्की है, लेमूर है, डीर, बर्ड एंड स्कॉर्पियंस है। यहाँ पे अलग अलग टाइप के क्या पता है एनिमल्स पाए जाते हैं। वन हॉर्न राइनोसोर्स आर फाउंड इन द जंगल, असम और वेस्ट बंगाल में, वहाँ पे जो क्या है फॉरेस्ट है, जो वहाँ पे जंगल है, वहाँ पे बारासिंगा पाए जाने की वन हॉर्न राइनोसोर्स भी वहाँ पे पाया जाता है, जो यहाँ पे बहुत ज़्यादा फेमस है। आपको पता है यहाँ पे वेस्ट बंगाल गल है, रॉयल टाइगर यहाँ पे पाए जाते हैं मोस्टली, यहाँ पे जो रॉयल टाइगर है, और यहाँ पे जो डेल्टा भी, जो डेल्टाज भी है होते हैं यहाँ पे, ओके, असम और वेस्ट बंगाल में। तो यहाँ पे मोस्टली जो ये वाला एरिया है असम और वेस्ट बंगाल में, जहाँ पे बहुत ज़्यादा क्या होती है बारिश होती है, तो वहाँ पे वन हॉर्न राइनोसोर्स पाए जाते हैं, और इस वाले एरिया को क्या कहा जाता है, एवरग्रीन फॉरेस्ट, क्योंकि यहाँ पे 60 मीटर से ज़्यादा क्या है लॉन्ग ट्रीज पाए जाते हैं। एंड दे डू नॉट शेड देयर लीव्स एंड दे प्रोवाइड मैनी इंपॉर्टेंट्स वुड फॉर कॉमर्शियल यूज़। ओके, सो दीज आर सम फीचर्स ऑफ ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट। And then we will discuss about tropical thorn forest and scrub. Thorn forest यानी जहाँ पे कांटेदार झाड़ियाँ, यानी कि जो thorn forest यानी कि जहाँ पे क्या होता है बारिश कम होती है, जहाँ पे क्या होती है झाड़ियाँ या क्या होते हैं छोटे छोटे पौधे पाए जाते हैं, उसको बोलते हैं ट्रॉपिकल थ्रॉन फॉरेस्ट। एंड दीज फॉरेस्ट आर फाउंड इन एरिया वेयर द एनुअल रेनफॉल इज, जहाँ पे रेनफॉल लेस देन इज 70 सेंटीमीटर, जहाँ पे बारिश काफ़ी कम होती है, मोस्टली इन इट इज़ फाउंड इन डेजर्टिक एरिया। एंड दीज फॉरेस्ट आर फाउंड इन नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट ऑफ द कंट्री, इट इज़ फाइंड इन सेमी एरिड एरिया, इट इंक्लूड सच एज हरियाणा, मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ एंड सम पार्ट और थोरन फॉरेस्ट आर फाउंड इन आंध्र प्रदेश, तेलंगाना एंड महाराष्ट्र। ओके, so and these areas are semi arid because this area get annual rainfall is less than 70 centimeter, so this area is, this forest is called tropical thorn forest। एंड करेक्टरिस्टिक फॉर थोरन फॉरेस्ट, ये जो यहाँ पे जो थोरन फॉरेस्ट है यानी कि जहाँ पे क्या है, जहाँ पे प्लांट्स की ग्रोथ क्या होती काफ़ी कम होती है, वहाँ पे उनकी क्या करेक्टरिस्टिक है, फर्स्ट है ट्रीज इन दिस फॉरेस्ट आर स्कैटर्ड एंड हैव लॉन्ग रूट्स पेनिट्रेटिंग डीप इनटू द सॉइल, इट्स हेल्प टू गेट मॉइस्चर फ्रॉम अंडरग्राउंड वाटर। एक तो यहाँ जो प्लांट्स हैं वो क्या होते हैं, काफ़ी स्कैटर्ड होते हैं, यानी काफ़ी दूर दूर तक यहाँ पे जो फॉरेस्ट है वो आपस में, जो वहाँ पे जो ट्रीज हैं वो एक दूसरे के बिल्कुल क्या है पास ना होके अलग अलग होते हैं, स्कैटर्ड होते हैं, काफ़ी दूर तक फैले हुए होते हैं। एंड हैव लॉन्ग रूट्स, इनकी जो जड़ें होती हैं काफ़ी अंदर तक होती हैं, एंड पेनिट्रेटिंग डीप इन द सोइल, जमीन के काफ़ी अंदर तक होती हैं, ताकि इट हेल्प
ताकि वो क्या है अंडरग्राउंड, ताकि उनको क्या है ज़्यादा दूर तक उनको क्या मिल सके अंडरग्राउंड वाटर, ताकि वो क्या कर सकें मॉइस्चर ले सकें अंडरग्राउंड वाटर से. एंड द स्टीम ऑफ द ट्रीज इन दिस फॉरेस्ट आर सर्कुलेट टू कंजर्व वाटर. जो यहाँ की जो स्टीम्स हैं और यहाँ की जो पत्तियाँ हैं वो क्या होती हैं काफ़ी छोटी छोटी होती हैं, ताकि उनमें क्या रखे पानी रह सके. एंड विच हैव द ट्रीज टू सर्वाइव इन एरिड क्लाइमेट, ताकि वहाँ जो पत्तियाँ हैं जो उनको ट्रीज हैं वो छोटे छोटे से होते हैं, वहाँ पे जो पत्तियाँ होती हैं छोटी होती, ज़्यादा बड़े नहीं होते, जिसकी वजह से वो क्या करते हैं उनको हेल्प करते हैं, ताकि ट्रीज में जो एरिड क्लाइमेट है, एरिड क्लाइमेट यानी कि यहाँ बारिश काफ़ी कम होती है, इसी वजह से वो ट्रीज को वहाँ पे सर्वाइव करने के लिए पानी को कंजर्व रखने के लिए इनकी जो पत्तियाँ होती काफ़ी छोटी होती हैं, ताकि पानी क्या हो ज़्यादा इवेपोरेशन ना हो सके उसका. एंड लीव्स ऑफ ट्रीज इन दीज फॉरेस्ट आर मोस्टली थिक एंड स्मॉल टू मिनिमा इवेपोरेशन. यहाँ जो ट्रीज के लीव्स होते हैं काफ़ी छोटे होते हैं, ताकि वो क्या होते हैं छोटे होते हैं और पतले भी होते हैं, और ताकि उसमें क्या हो इवेपोरेशन काफ़ी कम हो, ताकि उसमें क्या हो, ताकि आपको पता है कि पानी क्या होता है वो वाष्पन के क्या होता है उड़ जाता है, जिसकी वजह से वहाँ पे एक तो पहले ही पानी की कमी है, वेपर इवेपोरेशन को कम करने के लिए वहाँ की जो पत्तियाँ वो क्या होती काफ़ी कम होती हैं. एंड दीज फॉरेस्ट हैव स्क्रब्स एंड थोड़ा फॉरेस्ट इन एरिड एरिया. जो एरिया है वो क्या होता है एरिड होता है. यहाँ पे स्क्रब्स यानी कि क्या मिलती हैं कटीली झाड़ियाँ पाई जाती हैं, या कटीली काफ़ी इसमें झाड़ियाँ पाई जाती हैं, या ज़्यादा लंबे पेड़ पौधे ना पाके बल्कि यहाँ पे छोटे छोटे क्या होते हैं पेड़ पौधे पाए जाते हैं. और यहाँ पे जो कांटेदार जो यहाँ पे जो स्क्रब्स हैं यानी कि जो काफ़ी झाड़ियाँ स्क्रब यानी कि झाड़ियाँ हैं, और थ्रो यानी कांटेदार जो पेड़ पौधे पाए जाते हैं वो कांटेदार होते हैं. जैसे कि आपको पता है कि इन डेजर्ट वी आर फाउंड कैक्टस एंड डेट फार्म आल्सो. यहाँ पे जो मोस्टली जो यहाँ पे होता है वो होता है कैक्टस होता है यहाँ पे, क्योंकि कैक्टस क्या होता है ग्रोथ के लिए ज़्यादा वाटर की नीड नहीं होता, क्योंकि ये एरिया क्या होता है एरिड एरिया होता है. एंड ट्रीज लाइक एक्सेसिया पाल्म यूफ्रेबिया एंड कैक्टस आर द मेन प्लांट स्पीसीज ऑफ दिस फॉरेस्ट. यहाँ जो प्लांट्स पाए जाते हैं वो एक्सेसिया पाल्म है, यूफ्रेबिया एंड कैक्टस, जो मोस्टली यहाँ पे जो प्लांट्स हैं जिनको ग्रोथ के लिए पानी की कम रिक्वायरमेंट होती है वो यहाँ पाए जाते हैं. और यहाँ जो मेन जो जो यहाँ पे एनिमल्स पाए जाते हैं फॉक्स है, वॉल्फ, रैट्स, वाइल्डस, जंगली गधा, हॉर्सेस, टाइगर, लॉयन, कैमल्स आर फाउंड इन दिस एरिया. बिकॉज दिस एरिया आर सेमी एरिड एरियाज एंड दिस एरिया गेट लेस देन 70 सेंटीमीटर रेनफॉल. एंड दिस एरिया हैव स्मॉल लीव्स. एंड यहाँ पे जो है कैक्टस होता है मोस्टली, डेट पाल्म होते हैं यहाँ पे जो एग्रीकल्चर के लिए भी सुटेबल नहीं होते. तो यहाँ पे जो होते हैं मोस्टली क्या पाए जाते हैं स्क्रब एंड थ्रोन फॉरेस्ट ही पाए जाते हैं, यानी कि लीव्स वेजिटेशन पाई जाती है, काफ़ी कम वेजिटेशन होते हैं. जो प्लांट्स होते हैं या ट्रीज होते हैं वो भी क्या होते हैं स्कैटर्ड होते हैं. और मोस्टली ये जो आपके हरियाणा और राजस्थान वाला पार्ट में, मध्य प्रदेश में, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश वाले, महाराष्ट्र कुछ पार्ट में ये फॉरेस्ट क्या होते हैं पाए जाते हैं. ओके स्टूडेंट, एंड टुडे योर होमवर्क सॉल्यूशन, हाउ मेनी प्लांट्स एंड एनिमल स्पीसीज आर फाउंड इन इंडिया. यू नो इन इंडिया देर आर 47,000 प्लांट स्पीसीज एंड 90,000 स्पीसीज ऑफ एनिमल फाउंड इन इंडिया. एंड क्वेश्चन नंबर सेकंड, व्हाट इज वर्जन वेजिटेशन. यू नो वर्जन वेजिटेशन इज कॉल्ड नेचुरल वेजिटेशन. It refers to a plant community which has grown naturally without human aid and has been left undistributed by humans for a long time. And question number third, why are the southern slope in the Himalaya region covered with thick vegetation cover as compared to the northern slope of same hills? क्यों वेस्टर्न घाट पे क्या होते हैं ज़्यादा बारिश आती है, वहाँ पे हमेशा क्या रहते हैं फॉरेस्ट भी ज़्यादा होते हैं. क्यों ऑन द वेस्टर्न रेनी स्लोप, क्योंकि जो वेस्टर्न घाट है उसमें बहुत ज़्यादा क्या होती है बारिश होती है. वेस्टर्न रेनी स्लोप ऑफ द वेस्टर्न घाट फॉरेस्ट रियली अपीयर एज वेट एवरग्रीन फॉरेस्ट. यहाँ पे मोस्टली क्या पाए जाते हैं एवरग्रीन फॉरेस्ट पाए जाते हैं ज़्यादा बारिश होने की वजह से. एंड थिक एज कम्पेयर टू ईस्टर्न घाट बिकॉज ईस्टर्न घाट रिमेन इन रेन शेडो, क्योंकि ये हमेशा यहाँ ईस्टर्न घाट में बारिश कम होने की वजह से यहाँ पे क्या होती हैं वेजिटेशन क्या होती काफ़ी कम होती है. वेजिटेशन की ग्रोथ वहीं होती है जहाँ पे बारिश क्या होती है ज़्यादा होती है.
what factors are responsible for the distribution of plants and animals in India? The various factors responsible for distribution of plants and animals in India are relief feature, including land and soil, and second, climate, which includes temperature, precipitation and photo period. Precipitation means rainfall and photo period means sunlight. And last, ecosystem. And what do you know about flora and fauna? Flora, it is the term used to denote plants of a particular region or period. And fauna, the species of animal found in a particular region is called fauna. And today your homework. Question number first, which factor are responsible for changes in India natural vegetation? And question number second, how is an ecosystem formed? And question number third, explain any three characteristics of tropical evergreen forest. And question number fourth, in which region are the thorny forests and scrub found in India? And mention any three characteristics of such type of vegetation. Question number fifth, what kind of forests are found in the areas with less than 70 centimeter annual rainfall? How do forests play a productive role? Explain. And student, all questions done in your fair notebook. Thank you.